जिसे सब बेवफा कुत्ता कहते थे, लेकिन वो हर रोज एक वादा निभा रहा था। गांव में एक बूढ़ा चौकीदार था, हर जगह अपने कुत्ते के साथ जाता था। नाम था उसका टोमी। भौंकता बहुत था लेकिन काटता कभी नहीं। एक रात किसी ने बूढ़े को मार दिया। जब ये बात टोमी को पता चली, वो दौड़ता हुआ आया और उसी जगह बैठकर खूब रोया। अब उसी दिन से टोमी वहीं रोज घंटों बैठा रहता। धीरे धीरे लोग चिढ़ने लगे, मर गया उसका मालिक, अब यहाँ क्यों बैठता है। कुछ लोग तो उसे आवारा कहकर भगा देते, पर टोमी रोज लौट आता। एक दिन गांव में चोरी हुई, लोग रात भर जागते रहे। टोमी फिर आया और वहीं चुपचाप बैठ गया। तभी उसे बर्तन गिरने की आवाज सुनाई दी। टोमी भौंक पड़ा और दौड़कर उस चोर को पकड़ लिया। गांव वाले लाठी लेकर दौड़ पड़े और उसे मार मार कर सच उगलवा लिया। पता चला चोर वही था जिसने बूढ़े चौकीदार को मारा था। टोमी का गुस्सा फूट पड़ा। लोगों ने पहली बार उसे किसी को काटते देखा। चोर की वहीं मौत हो गई, लेकिन टोमी उसी जगह बैठकर फिर से खूब रोया, क्योंकि आपने यहाँ से कुछ भी नहीं खरीदा।